एक और शानदार ब्लॉग के साथ मिल जाए गाइस। आई होप कि सब गाइस बढ़िया होंगे। तो गाइस आज तो बिजनेस स्टार्ट कर रहा था गाइस, तो प्रोडक्ट मंगवाया हुआ था गाइस, एक और बनाया था, उसके अंदर क्लिप नहीं आई थी। तो गाइस एक भैया का बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं गाइस, और फिर हम देखते हैं कि क्या होता है और क्या नहीं होता है, और आप भी देखने के लिए बहुत एक्साइट रही है। मगर क्यों? तो गाइस अगर बिजनेस ठीक हो गया तो गोप्रो भी ले आएंगे। ये देखे तिरुपति कुरियर पे आ चुके हैं। तो गाइस यहाँ से गाइस देखता हूँ कहाँ तक जाता है और कैसा आता है, और वीडियो करके जरूर बताएंगे आप। तो गाइस चलते हैं अंदर के साइड कुरियर में। कुरियर है हमारा, खराब होते हैं ये रहा गाइस, मुश्किल उठाना पड़ेगा। मीम बनाऊंगा आप तो आपकी इसकी रील बनाना है मीम बनाऊंगा। अच्छा फेमस यहीं पे करना चाहिए हमको, जो ठीक लग रहा है तो पकड़ो, मुझे करना चाहिए मेरे शुभ हाथों से, चाबी से करो, शुभ हाथों से, हाथ पैर जोड़ो। इतनी खुशी मिल रही है आज। अरे ये क्या क्या भेज दिया? अरे यार छोटू यार, आधा किलो पुष्टा दे दिया। ओ ये क्या? अरे ये क्या? अरे ये साबुन है नहाने धोने, साबुन तो साबुन है। और ये क्या? अरे यार क्या